ये कोयल भी हमारी काम कर रही है, ये भी काम कर रही है। ये हमारी कोयल काम नहीं कर रही है, तो इसकी वायरिंग चेक करते हैं पहले। गाड़ी बंद करो। अला ग्रिप मजीब, ये ग्रिप बता रहे हैं, ये भी ग्रिप बता रहे हैं। तो टेस्टर लगाते हैं हम ग्राउंड पे। इसमें अग्निशन आना चाहिए। सोच लाओ चाचू, अग्निशन ऑन करो। इधर इधर यार, इसमें अग्निशन आ रहा है। स्विच ऑफ करो। ठीक है, ग्राउंड चेक करो। एक नंबर पिंच। हाँ अच्छे टेस्टर को लगाते हैं जमा में। अग्निशन ऑन करो चाचू, सोच लाओ। अर्थ नहीं आ रहा है इस, ये चेक करें। इसमें ग्राउंड आ रहा है, ये चेक करें। और इस वायर में हमारे ग्राउंड नहीं आ रहा है, तो चेक करते हैं इसमें क्या मसला है। इसकी वायरिंग में इशू है, तो इसमें ग्राउंड नहीं आ रहा है। चेक करते हैं, फिर आपके साथ शेयर करते हैं। तो इस ग्रिप में, कोयल वाली ग्रिप में ग्राउंड नहीं आ रहा था, ये चेक करें। ये इसकी वायर टूटी हुई है, ये जोड़ लगा। ये टोयोटा विड्स है गाड़ी, 13 मॉडल। तो इसकी जो ग्राउंड वाली वायर है वो टूटी हुई थी, तो जोड़ लगा रहे हैं हम। इंशाल्लाह गाड़ी हमारी क्लियर हो जाएगी। लगाओ ग्रिप, लगाओ सलफ लगाओ। तो गाड़ी होगी हमारी ओके। गाँव में याद रखना, इमरान इलेक्ट्रिशियन, हाईवे रोड, फतेहाबाद।